खबरों को पूरा देखने के लिए YouTube पर जाके सर्च करें NDTN न्यूज दरभंगा। चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। हेडलाइंस के प्रायोजक हैं दिल्ली पब्लिक स्कूल कादराबाद दरभंगा, CBSE से मान्यता प्राप्त विद्यालय, नर्सरी से 10 तक की बेहतर शिक्षा व्यवस्था। नामांकन सत्र प्रारंभ, जल्द संपर्क करें। यहाँ सहिता पब्लिक स्कूल रोहिलागंज कादराबाद दरभंगा। हमारे यहाँ बच्चों को दी जाती है अच्छी शिक्षा व्यवस्था, बच्चों को बनाया जाता है अनुशासित, अनुभवी शिक्षकों द्वारा शिक्षण व्यवस्था। नामांकन सत्र प्रारंभ, तो जल्द संपर्क करें। होली मिशन गर्ल्स हाई स्कूल, सैदनगर, लहरियासराय, दरभंगा। CBSE पाठ्यक्रम पर आधारित स्कूल, नर्सरी से 10th तक के बच्चों की पढ़ाई की बेहतर व्यवस्था। नामांकन के लिए संपर्क करें। होली मिशन गर्ल्स हाई स्कूल, सैदनगर, लहरियासराय, दरभंगा। दरभंगा में एक अनोखी पहल, मिथिला ऑनलाइन स्टोर। सिर्फ एक कॉल या व्हाट्सएप से किराना, कॉस्मेटिक, किताब एवं स्टेशनरी प्राप्त करें। फ्री होम डिलीवरी, फ्री होम डिलीवरी। कुछ दिन पूर्व कपड़े के बंडल में हुए धमाके के बाद लोगों के दिलो दिमाग में बम धमाके की बात इस कदर घुस गई है कि ब्लूटूथ के स्पीकर की आवाज़ सुनकर भी लोग काफ़ी घबरा गए। वहीं आपको बता दें कि दरभंगा जंक्शन पर उस वक्त अफरा तफरी का माहौल बन गया जब पार्सल को उतार कर रखा जा रहा था। पार्सल उतार कर रखने के क्रम में पार्सल के अंदर रखे हुए ब्लूटूथ स्पीकर दबने की वजह से ऑन हो जाता है और जैसे ही स्पीकर की आवाज़ अचानक से ऑन हो जाती है तो लोग आवाज़ सुनकर डर जाते हैं, जिसके बाद GRPF और RPF वहां पहुंचकर फौरन जांच में जुट जाती है। स्पीकर की आवाज़ सुनते ही वहां माहौल अफरा तफरी जैसा बन जाता है। इन सारी बातों की सूचना बम निरोधक दस्ते को दी जाती है। वहीं जांच टीम वहां पहुंचकर पार्सल की अच्छे से जांच करती है। जांच के क्रम में पार्सल में ऐसी कोई भी वस्तु नहीं पाई जाती है जिससे कोई नुकसान पहुंचाया जा सके, तब जाकर वहां मौजूद लोगों की जान में जान आती है। लेकिन पार्सल के अंदर रखे हुए ब्लूटूथ स्पीकर की आवाज़ की वजह से स्टेशन पर माहौल मानो ऐसा बन गया था कि पार्सल में बम ही हो। लेकिन जांच के बाद ऐसी कोई भी वस्तु पार्सल के अंदर नहीं पाई गई। आइए आपको सुनाते हैं कि जांच करने आई टीम ने क्या कुछ जानकारी दी। आगे खोजे आपको नहीं मिला। हम स्टेशन आए हैं अभी। मैंने इसका कागज मंगवाई बम निरोधक दस्ता आया। नहीं बोलता है, कंटिन्यूएशन में आवाज़ नहीं होती। चल चालू हो गया होगा, अपने आप होता होगा। हाँ वही यही इसी में था फॉल्ट ना, इसमें किसी में रहा होगा। इसको जांच किए हैं बारीकी से, इसमें कुछ पाया गया नहीं है। क्या जानकारी मिली आपको? इसमें कुछ नहीं मिला। हम लोग को जांच करने के बाद क्या जानकारी मिली? स्टेशन से क्या जानकारी मिली? जानकारी मिली थी कि ये पार्सल में कुछ संदिग्ध वस्तु है, इसलिए हम लोग यहाँ जाँच करने के लिए आए हुए हैं। जाँच के बाद कुछ नहीं पाया गया। नाम बताया जाए? चंद्रशेखर पाटिल। व्यापारी का उनका सामान आता है दिल्ली से, तो यहाँ पर उनका दुकान है टावर चौक पे, मोबाइल के नाम से जी उन्हीं का पार्सल आता है। तो उन्हीं के पास जो है हम लोग डिलीवर कराते। इसमें मोबाइल पार्ट में जैसे स्पीकर आता है, ब्लूटूथ स्पीकर जो आता है, चार्जर आता है। आवाज़ कैसे हुआ? वो स्पीकर हो सकता है जो गिरा होगा नीचे, उससे आवाज़ हुआ होगा, उससे उसका स्विच जो है उससे दब गया होगा, इसीलिए। आपका क्या नाम है? रमन कुमार जी। किस घर से बुकिंग था? घर कबीलपुर हरिया से। किस नाम से बुकिंग था? ये मेरे ही नाम से था। क्या नाम? आप ही का नाम? कहाँ से लाए हैं? ये नई दिल्ली करोल बाग से। 6 जून 2021 को विशनपुर थाना में ट्रक में लदे बॉर्नविटा लूट की घटना से संबंधित विशनपुर थाना कांड संख्या 47/21 6 जून 2021 धारा 395/412 दर्ज किया गया। कांड प्रतिवेदित होने के पश्चात संबंधित थाना एवं तकनीकी शाखा के पुलिस पदाधिकारियों कर्मियों के द्वारा वादी के बताए अनुसार जगह जगह पर लगे CCTV कैमरा का अवलोकन किया गया।
जिसके पश्चात अपराधकर्मी के द्वारा उपयोग किए गए वाहन की पहचान हुई। अनुसंधान के क्रम में यह जानकारी प्राप्त हुई कि अपराधकर्मियों के द्वारा लूटी गई बॉर्नवीटा सामान को पूर्णिया जिला के गुलाबबाग एवं कटिहार जिला के सेमापुर में छुपाकर रखा गया है, जिसकी बिक्री की जा रही है। सूचना प्राप्त होने के पश्चात स्थानीय थाना के सहयोग से गुलाबबाग से 39 कार्टून एवं कटिहार जिला के सेमापुर थाना क्षेत्र से 73 कार्टून बॉर्नवीटा एवं 2 लाख रुपया बरामद किया गया। इस प्रकार कुल 112 कार्टून बॉर्नवीटा एवं 2 लाख रुपया बरामद हुआ। बरामदगी के पश्चात कांड में संलिप्त अपराधकर्मी के संबंध में जानकारी प्राप्त हुई। मुजफ्फरपुर अंतर्गत गाय घाट थाना क्षेत्र से NH से एक सामान लदा ट्रक जो दूसरे राज्य से आ रहा था, उसको कुछ अपराधियों ने लूट लिया था और बिशनपुर थाना के पास में एक जगह पे उसमें से कुछ सामान उतार लिया था और बाकी सामान और ट्रक छोड़ दिया था। इसमें डकैती का केस दर्ज हुआ था बिशनपुर थाना में। इस केस पे थानाध्यक्ष टेक्निकल सेल की टीम SDPO CPSP के नेतृत्व में उन्होंने लगातार काफ़ी अच्छा काम किया और इसके बारे में पता लगाया, गैंग का डिवीजन हुआ। इस जांच के क्रम में सामने आया कि जो गैंग है वो यूपी के लोग हैं जो पेशे से ट्रक ड्राइवर हैं और यहाँ पर आने जाने के क्रम में कुछ लोगों के साथ इनके संबंध हो गए। यूपी में भी इनके ऊपर दर्जनों कांड लूटपाट के वहाँ पर दर्ज हैं। यहाँ पे इन्होंने इस घटना को अंजाम देने के बाद सामान नौगछिया जिला का एक दुकानदार है उसके माध्यम से संपर्क करके कटिहार जिला के कुछ व्यापारी लोगों को लूट का माल बेच दिया था। तो लूट का माल वहाँ से काफ़ी मात्रा में बरामद भी हो गया है और 3 अपराधियों की गिरफ्तारी हुई है। इसके अलावा जो लोग लूटपाट के माल को खपाने में शामिल हैं उनके लिए भी पुलिस की टीम लगी हुई है। इस गैंग के कुछ और लोग भी हैं जिनकी गिरफ्तारी अभी बाकी है, उनके लिए भी छापामारी की जा रही है। ये कहाँ से गिरफ्तार किया गया? गिरफ्तारी बिशनपुर थाना अंतर्गत हुई है। पुनः ये लोग अपना ट्रक को लेकर यहाँ से गुजर रहे थे, जिसके क्रम में हमारी टीम को सूचना प्राप्त हुई थी। इस पर नज़र रखी जा रही थी इनकी गतिविधि है और जब टीम को मौका मिला तो उनकी गिरफ्तारी हुई। इनके पास से हथियार और गोली भी बरामद हुई है और कटिहार से लूटा गया माल और कुछ कैश भी बरामद हुआ है। कितना कैश बरामद हुआ सर? 2 लाख रुपये के लगभग कैश बरामद हुआ है। और इस ग्रुप में और लोग हैं क्या? इनके साथ ही कुछ और लोग हैं अभी जिनका नाम पूछताछ में सामने आया है, उनकी गिरफ्तारी के लिए भी टीम लगी हुई है। इनका जो सरगना है, सरगना के संबंध में उनके गृह थाना से बातचीत की गई, जानकारी ली गई तो लोकल थाना ने बताया कि इनके विरुद्ध वहाँ 1 दर्जन से अधिक लूटपाट के केस स्थानीय थाना में दर्ज हैं और इसके अलावा हमारे बिहार के अन्य ज़िलों से भी हम लोग जानकारी एकत्र कर रहे हैं। अभी तक अररिया जिला का एक मामला सामने आया, वहाँ पर हिंदुस्तान यूनिलीवर का सामान लदा एक ट्रक इन्होंने लूटा था। इसके अलावा और जिलों को भी खबर की गई है और जगह से भी इस तरह के मामले सामने आने की संभावना है। सर, भविष्य में ऐसी घटनाएं न हो, दरभंगा पुलिस इसके लिए कैसी तैयारी करे? देखिए, गश्ती को हम लोग लगातार NH पे अपना अलर्ट मोड में रखते हैं। इसके अलावा हम लोग अतिरिक्त टीमें भी गश्ती के लिए लगाए रहते हैं। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है जैसे ये ट्रक इन्होंने हाईजैक किया हमारे ज़िला के बाहर की सीमा से और वैसी परिस्थिति में पुलिस को ये पता नहीं चलता है कि किसी अमुक ट्रक में जो लोग बैठे हैं वो उसके वास्तविक मालिक ड्राइवर हैं या फिर कोई और है। तो ऐसी संभावना हमेशा बनी रहती है और इसका ही ये लोग फ़ायदा उठाते हैं। अक्सर जो ट्रक को हाईजैक करते हैं तो ऐसे बॉर्डरिंग इलाके में करते हैं जहाँ पर पुलिस की प्रेजेंस इनको कम नजर आती है। इसका कोई मास्टरमाइंड है जिनके सारे को ये लोग करते हैं? गैंग का जो लीडर है उससे पूछताछ में काफ़ी कुछ सामने आई हैं चीज़ें। ये खुद से NH पे मौजूद रहते हैं कहीं ना कहीं और अपना जो टारगेट इनको आसान टारगेट दिखता है उसकी तलाश में रहते हैं और ट्रक को लूटने के बाद फिर इनके कुछ लोग हैं जो इनको लूटे गए माल को बिकवाने में यहाँ मदद करते हैं। ऐसे लोगों से संपर्क करके माल को खपा देते हैं। कुल कितने लोगों की गिरफ्तारी है सर? अभी 3 लोग गिरफ्तार हुए हैं। ठीक। दरभंगा समाहरणालय अवस्थित अंबेडकर सभागार में बाढ़ की पूर्व तैयारी को लेकर सभी संबंधित अभियांत्रिकी विभाग के कार्यपालक अभियंताओं, पदाधिकारियों एवं अंचलाधिकारियों के साथ बैठक की गई। सर्वप्रथम बैठक में बाढ़ की स्थिति की समीक्षा की गई। जिलाधिकारी डॉक्टर त्यागराजन SM ने सभी अंचलाधिकारियों से उनके अंचल में अवस्थित तटबंध की स्थिति की जानकारी ली। अंचलाधिकारी बहड़ी ने बताया कि अथर पंचायत के पास छोटी दाई गांव की सुरक्षा के लिए बचाव कार्य करना आवश्यक है। जिलाधिकारी ने बाढ़ प्रमंडल हथौड़ी के कार्यपालक अभियंता को बचाव कार्य कराने के निर्देश दिए। अंचलाधिकारी सिंहवाड़ा ने बताया कि बागमती नदी के मुख्य धारा में
सोना पुल के पास काम करना आवश्यक है। जिलाधिकारी ने कार्यपालक अभियंता जल निस्सरण विभाग को कार्य कराने के निर्देश दिए। अंचलाधिकारी गौड़ा बराम ने बताया कि कमला नदी के बाएं तटबंध में शहरबनी के पास बने रास्ते में कटाव हो रहा है। जिलाधिकारी ने बाढ़ नियंत्रक प्रमंडल झंझारपुर को शहरबनी के समीप हो रहे कटाव में निरोधात्मक कार्य कराने के निर्देश दिए। वहीं दूसरी तरफ जिले में नाव की उपलब्धता की समीक्षा कर में बताया गया कि जिले में 587 निजी नाव चिन्हित किए गए हैं, 205 नाव और चिन्हित किए गए हैं। जिलाधिकारी ने सभी नावों का पंजीकरण करा लेने तथा MVI से फिटनेस प्रमाण पत्र प्राप्त कर लेने की निर्देश दिया। उन्हें कहा कि मोटरयान निरीक्षक अच्छी तरह से नाव की जांच कर प्रमाण पत्र देंगे। यदि कहीं नाव के कारण दुर्घटना हुई तो MVI को जिम्मेवार माना जाएगा। सर ये बाढ़ के समय में तो पता नहीं बाढ़ कब आई, पूरे 10 को आएगी, पूरे लास्ट में आएगी, अगस्त में आएगी। जब भी आएगी उस समय भी हम लोगों को अनाज वितरण कराना पड़ेगा। साधन मंडियों के साधन तो ये लिखती है कर लेते तेजी में तो सुविधा है। नरेंद्र मोदी हाय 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 नरेंद्र मोदी हाय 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 नरेंद्र मोदी हाय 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 किसान संगठन जिंदाबाद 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 किसान संगठन जिंदाबाद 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 इनकलाब जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। किसान संघर्ष समन्वय समिति के बैनर में आज पूरा देश हर एक प्रांत मुख्यालय से, गवर्नर के माध्यम से और हर एक जिला मुख्यालय से जिलाधिकारी के माध्यम से राष्ट्रपति को ज्ञापन सौंपने के लिए हम लोग जा रहे हैं। तीनों काला कानून अगर वापस नहीं लिया गया, 20-20 बिजली विधेयक बिल वापस नहीं लिया गया, MSP की गारंटी नहीं की गई, फसल क्षति का मुआवजा नहीं दिया गया, लोग किसानों के गेहूं सहित अन्य अनाज की MSP तय कर उसकी खरीद नहीं की गई तो आगे और उग्र आंदोलन होगा। आपको मालूम ही है आज 7वां महीना पूरा हो चुका है। दिल्ली बॉर्डर पर 600 से ज़्यादा किसान कुर्बानी दे चुके हैं, शहादत दे चुके हैं। यह सरकार अंग्रेज से भी क्रूर है। आज हम लोग इस माध्यम से, ज्ञापन के माध्यम से सरकार को चेताने का भी काम कर रहे हैं। स्वामी सहजानंद सरस्वती जो आंदोलन किए थे अंग्रेजों के खिलाफ, किसान ही के विरोध में जो कानून लाया था उसके विरोध में अंग्रेज भी 1.5 महीना 2 महीना के अंदर वापस ले लिया था। लेकिन क्या अंग्रेजों का दलाल जो नरेंद्र मोदी की सरकार है वह 7वां महीना बीत गया, 600 से ज़्यादा किसान शहादत दे दिए लेकिन अभी तक वापस नहीं लिया है। अब गृह युद्ध और विशाल आंदोलन होगा, गांव-गांव शहर में उग्र आंदोलन होगा। पूरा देश में अगर किसी तरह की नुकसान हुई तो वह सारी जवाबदेही भारत सरकार नरेंद्र मोदी की सरकार की होगी। आज इन्हीं मांगों को लेकर 6000 रुपया सालाना देकर के किसानों की आय दुगुनी नहीं हो सकती है। एक मिनिमम किसान 100 मन गेहूँ उपजाता है, उसका गेहूँ का दाम 64,000 रुपया होता है। आज यदि 1975 रुपये के हिसाब से किसानों के खाता में पैसा जाएगा तो वो 80,000 होगा। इसी हिसाब से आप जोड़ सकते हैं कि किसानों को 40-40 हज़ार रुपया, एक निम्न किसान जो बड़ेदार किसान है उसको ये नरेंद्र मोदी की सरकार और ये झूठी सुशासन की जो नीतीश कुमार की सरकार है वो किसानों को बरगला कर 6,000 का झांसा दे करके 40,000 रुपये ठगने का काम कर रही है। महंगाई के मार से किसानों को बर्बाद कर रही है। किसान आत्महत्या पर मजबूर है। किसान अपने बच्चे को पढ़ाने को विवश है, वो अच्छी शिक्षा नहीं दे सकती है। इसीलिए ये डपोर संघ की सरकार, नरेंद्र मोदी की सरकार किसानों को ठगने का काम कर रही है। 6,000 का जुमला देकर किसानों को 40,000 रुपया ठग रही है। इसीलिए हम किसान संघर्ष समन्वय समिति के आह्वान पर दरभंगा जिला किसान कार्यकारिणी के सदस्य यहाँ पर
कलेक्टर के माध्यम से राज्यपाल को ज्ञापन देने के लिए आए हैं, राष्ट्रपति को ज्ञापन देने के लिए आए हैं कि किसान की मांगों पर ध्यान दिया जाए, किसानों से वार्ता किया जाए, ये तीनों की कृषि काला कानून वापस लिया जाए जो आवाम विरोधी है, किसान विरोधी है, मजदूर विरोधी है। इस काला कानून को वापस ले सरकार और किसानों को आय बढ़ाने के क्रम में पैक्स के माध्यम से मिनिमम सपोर्ट प्राइस की दर पर गेहूँ खरीद किया जाए। इसे ही मांग के लेकर हम लोग यहाँ पर आए हैं। जिला कार्यकारिणी सदस्य किसान सभा आशुतोष मिश्रा। होली मिशन गर्ल्स हाई स्कूल सैदनगर लहरियासराय दरभंगा। सीबीएसई पाठ्यक्रम पर आधारित स्कूल, नर्सरी से 10th तक के बच्चों की पढ़ाई की बेहतर व्यवस्था। वहीं 10th तक के बच्चों को अनुभवी शिक्षक के मार्गदर्शन में दी जाती है बेहतर शिक्षा। हमारे यहाँ छात्राओं के बेहतर भविष्य के लिए स्मार्ट क्लासेस, कंप्यूटर लैब, साइंस लैब, लाइब्रेरी की उत्तम व्यवस्था। छोटे बच्चों का खेल खेल में पढ़ाई के साथ रखा जाता है अच्छे से ख्याल। दूर दराज से आने के लिए छात्राओं के लिए ट्रांसपोर्ट की उत्तम व्यवस्था। तो अभी नामांकन करवाएं। नामांकन सत्र प्रारंभ। नामांकन के लिए संपर्क करें होली मिशन गर्ल्स हाई स्कूल, सैदनगर लहरियासराय दरभंगा। दिल्ली पब्लिक स्कूल कादराबाद दरभंगा। सीबीएसई से मान्यता प्राप्त स्कूल, नर्सरी से 10th तक के बच्चों की पढ़ाई की बेहतर व्यवस्था। अनुभवी शिक्षक के मार्गदर्शन में दी जाती है बेहतर शिक्षा। हमारे यहाँ छात्रों के बेहतर भविष्य के लिए स्मार्ट क्लासेस, कंप्यूटर लैब, साइंस लैब, लाइब्रेरी, हॉस्टल की अच्छी व्यवस्था। दूर दराज से आने वाले छात्र छात्राओं के लिए ट्रांसपोर्ट की उत्तम व्यवस्था। तो अभी नामांकन करवाएं। नामांकन सत्र प्रारंभ। नामांकन के लिए संपर्क करें दिल्ली पब्लिक स्कूल कादराबाद दरभंगा।